हेलो, ए वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू बच्चा। टुडे एज यू नो दैट टुडेज डेट इज 22 जनवरी 2021 एंड टुडेज डे इज फ्राइडे। टुडे इन दिस वीडियो वी विल कंटिन्यू आवर चैप्टर ऑफ हिस्ट्री दैट इज क्लास 10th ऑफ चैप्टर हिस्ट्री। चैप्टर नेम इज द मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड। चैप्टर इज द मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड। द मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड। ओके बच्चा, इन दिस चैप्टर वी विल कंटिन्यू आवर टॉपिक एंड टुडे इज आवर टॉपिक इज कॉन्क्वेस्ट। कॉन्क्वेस्ट, दिस इज कॉन्क्वेस्ट, डिजीज एंड ट्रेड। बच्चा, एज इन आर प्रीवियस वीडियो वी स्टडीड दैट हाउ द फूड ट्रेवल्स फ्रॉम वन कंट्री टू द अनदर कंट्री। सेम इन दिस टॉपिक वी विल स्टडी दैट हाउ द डिजीज स्प्रेड वन कंट्री टू द अनदर कंट्री। ओके, क्लियर टू एवरीवन बच्चा? सो इन दिस टॉपिक we will study the conquest, disease and the trade, how all these things spread from the more than one countries in the pre-modern world. Got it bacha? So the Indian subcontinent was central to the trade, but the entry of the Europeans helped to expand this trade towards Europe. Here I want to tell you about that in the time period of the 17th century. In the 17th century, the India was the center of trade. But with the help of the sea route, the Europeans comes in the India as a trader. But after coming the traders, European traders, they import and export the things from the India and sell in the Europe. It means the wild trade spread in the Europe through the Indian continent. Okay bacha, India's subcontinent. Previous metals, silver found in the mines of the Peru and Mexico enhanced European wealth and financed its trade with Asia. It means as here I want to tell you the precious metals, which one beta? That silver found in the Peru and in the Peru and the Mexico, which connect the Europe and the Asia. Okay, we import the precious silver metal from the Europe, and with the help of that trade, the relations create between the Asia and the Europe. Got it bacha? The Spanish and the Portuguese were the first European to conquer America. It means in the 16th century, Portuguese, जो पुर्तगाली होते हैं बेटा, Spanish were the first European who conquered the America and spread the disease, that is smallpox. Conquered the India and bring the disease smallpox. Okay, clear to everyone? Smallpox जो बेटा बीमारी थी वो कहां से आई थी? आपकी यूरोपियन से आई थी,
when the Europeans conquered the America, bring the smallpox disease, and when they conquered the America, they bring the disease in the America, and at that way, the disease spread from one country to the another country. Okay, so America original inhabitants had no immunity against this disease, as you can say that the Portuguese and the Spanish, who were the Europeans, they were habitual of this disease. When this disease spread in the America, the pure American habitant, yeah, you can say the original American habitant was not habitual of this disease. That's why the disease affect this disease affect the America very badly. So as a result, thousands of European moved to America, and slaves captured in Africa after implantation of cotton and sugar for the European markets. It means you can say that in that way how the Portuguese and the Spanish bring the disease in the America, and after that they move from that place just because of that diseases and make the slaves for the Africa plantation work. Oh, got it, bacha? India and China until 18th century were among the world's richest countries. Why, beta? Because here I told you that in the 17th to 18th century, the India was the center of the trade in the world. Why, beta? Because India is a subcontinent country, and it is the यहाँ से जो क्या है India की जो ये boundary है, यहाँ से India slant करता है ना बच्चा. तो ये क्या है, विच इज कवर्ड विद द वॉटर. तो ये क्या करता है, वॉटर वेज से जो यूरोपियन कंट्रीज है उनके साथ इजीली क्या कर सकता है, ट्रेड कर सकता है. तो जो यूरोपियन कंट्रीज थी वो क्या करती, वॉटर वेज के थ्रू इंडिया में एंटर करती और यहाँ पे क्या करती, अपना ट्रेड एक्सपेंड करती. ठीक है, got it to everyone. With the help of this you can say that in the 18th century the China and the India was the richest country in the whole world. That's why the Britishers enter in the India and make the colony to the India. Now we will discuss about the 19th century. Now we will study about the 19th century and the enter of the Britain in the India. Got it, bacha? 19th century, from 1850 to 1914. Got it, bacha? Ye kya hai? In the 19th century, economic, political, social, culture and the technological factor interact in complex way. It changed the society and reshaped its external relations immensely. ओके, इकोनॉमिक आइडेंटिफाई थ्री टाइप्स ऑफ मूवमेंट. जब इकोनॉमिक क्या होता है बेटा, इकोनॉमिक्स आइडेंटिफाई थ्री टाइप्स ऑफ फ्लोज. फर्स्ट वन इज फ्लो ऑफ गुड्स इन ट्रेड, बिकॉज एट दैट टाइम ऑल द कंट्रीज वॉन्ट टू एक्सटेंड their business, want to spread their trade. That's why they move from one place to another place. So at that way they migrate from one place to another place, one country to another place. Okay, second one is the flow of labor. As I give the example to you of the South Africa, in the South Africa there in the 19th century, in the starting of the 19th century, in the South Africa, the South African and the American people sell and purchase the labors. Okay, and for the labor work, for the plantation work, the people, the businessmen sell and purchase the
पीपल एंड दैट पीपल बिकेम द स्लेव. कैसे बनते थे? जैसे बेटा अमेरिका के जो पुअर्स थे उनको वहां पे स्लेव बना के किसी और कंट्री में क्या कर दिया जाता था, सेल कर दिया जाता था. तो सेकेंड फ्लो किसका होता है? द फ्लो ऑफ द लेबर. एंड थर्ड वन इज द मूवमेंट ऑफ कैपिटल. द फ्लो ऑफ द मूवमेंट ऑफ द कैपिटल फॉर द लॉन्ग एंड शॉर्ट टर्म या फिर शॉर्ट टर्म. बेटा कैपिटल्स, इन द कैपिटल्स कौन कौन से कैपिटल्स आते हैं? एज वी नो दैट फॉर द ट्रेड, मशीन्स, टूल्स, लेबर्स, मनी, ऑल दीज थिंग्स कम्स इन द कैपिटल. सो द मूवमेंट ऑफ द कैपिटल इन दिस टॉपिक, इन दिस पॉइंट वी विल स्टडी अबाउट द मनी, ओके, एंड द मशीन टूल्स. हाउ द मशीन टूल्स स्प्रेड फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस विद द हेल्प ऑफ द ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम. द बिजनेसमैन सेंड या बिजनेसमैन ट्रांसपोर्ट द टूल्स, ट्रांसपोर्ट द कैपिटल्स. ओके बच्चा, सो बेटा विद द हेल्प ऑफ दिस टॉपिक वी स्टडीड हाउ द वर्ल्ड बिकेम, वर्ल्ड कम्स टूगेदर. ओके, एज दिस चैप्टर नेम इज मेकिंग ऑफ ग्लोबल वर्ल्ड, कि कैसे जो वर्ल्ड था ग्लोबल वर्ल्ड बन गया. ठीक है, सो विद द हेल्प ऑफ दिस इकोनॉमी सेज एज देयर इज थ्री टाइप्स ऑफ द फ्लो. फर्स्ट वन इज द फ्लो ऑफ गुड्स, फ्लो ऑफ गुड्स. इन दिस वी सेल एंड परचेज आर गुड्स इन द फॉरेन, एंड इन दैट वे द वर्ल्ड बिकेम द स्मॉलर. ओके, नेक्स्ट वन इज द फ्लो ऑफ लेबर. द फ्लो ऑफ लेबर एट द इन द 18th एंड 17th सेंचुरी द बिजनेसमैन सेल एंड परचेज द लेबर एंड सेंड देयर स्लेव्स इन द फॉरेन फॉर द वर्क. ओके बेटा, सो इससे भी क्या हुआ? माइग्रेशन हुआ पीपल का, तो उससे क्या हुआ? वर्ल्ड एक क्या बन गया? ग्लोबल वर्ल्ड बन गया. थर्ड वन इज द मूवमेंट ऑफ द कैपिटल फॉर द लॉन्ग एंड शॉर्ट टाइम पीरियड. इट मीन्स कैसे बच्चा, कि इससे भी क्या हुआ आपके जब मूवमेंट ऑफ कैपिटल्स हुआ, इट मीन्स द शेयरेंस ऑफ द मनी, टेक्निक्स, मशीन्स एटसेट्रा, इट इज ऑल्सो बिकेम द पार्ट ऑफ द ग्लोबलाइजेशन. ओके, एज आई टोल्ड यू द डेफिनेशन ऑफ द ग्लोबलाइजेशन, दैट ग्लोबलाइजेशन इज शेयरेंस ऑफ द व्यूज, टेक्निक्स, थिंग्स. ओके बेटा, तो यहाँ पे थिंग्स, यहाँ पे क्या किया? शेयरेंस ऑफ द थिंग्स, शेयरेंस ऑफ द पीपल, फ्लो ऑफ द पीपल, मूवमेंट ऑफ द पीपल एंड शेयरेंस ऑफ द कैपिटल्स या शेयरेंस ऑफ द टेक्निक्स. ओके, विद द हेल्प ऑफ दिस यू कैन से दैट एट दैट वे, इन दैट वे द वर्ल्ड इज कन्वर्टेड इन टू द ग्लोबल वर्ल्ड. ओके बच्चा, क्लियर टू एवरी वन टिल नाउ? नेक्स्ट टॉपिक इज दैट इज बच्चा ए वर्ल्ड इकोनॉमिक टेक्स प्लेस. It is our next topic of this video, that is in this topic we will study how the changes come in the world, how the procedure of the globalization increased. ओके, जैसे वो स्लोली स्लोली क्या चल रहा था बेटा, प्रोसीजर चल रहा था कंट्रीज का क्लोज आने का, तो 18th सेंचुरी में उसका क्या रिएक्ट रहा? ठीक है, वो किस तरीके से क्या एक ग्लोबल वर्ल्ड को बनाने के लिए, प्रिपेयर करने के लिए क्या कुछ स्टेप्स उसमें अपनाए गए, क्या सिचुएशन थी, ऑल दीज थिंग्स वी विल स्टडी इन दिस टॉपिक. ओके बच्चा, फर्स्ट वन इज दैट इन द लेट 18th सेंचुरी इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड पॉपुलेशन ग्रोथ हैज इंक्रीज द डिमांड फॉर फूड ग्रेन्स इन द ब्रिटेन. हियर वी विल डिस्कस अबाउट द ब्रिटेन एंड द इंडिया.
okay, as the population increased, Britain, the population of the Britain increased in the 18th century. When the population increased, it means the demand of the food grains will also increase, है ना? तो उससे क्या हुआ? तो यहाँ पे लिखो, in the 18th century, when the population grown faster in the Britain at that time, the food grains also increase. As you know that about the economy, what the economy says? Economy क्या कहती है? When the demands will increase, automatically the price will increase. अगर demand बेटा क्या है? बढ़ती है. अगर किसी चीज की demand बढ़ती है तो automatically उस चीज की value increase हो जाती है. अगर value increase होगी तो it means उसके लिए पैसे ज्यादा, मतलब क्या होगा, उसका price ज्यादा होगा. Same thing. When in Britain the population was growing and the food waste was not sufficient for that population in the Britain. क्योंकि बेटा ब्रिटेन की क्या हुई, ब्रिटेन की पॉपुलेशन तो इंक्रीज हो गई लेकिन फूड ग्रेन्स इतनी हाईली स्पीड से क्या नहीं हुए, इंक्रीज नहीं हुए. सो एट दैट टाइम दिस सिचुएशन रिजल्टेड इन द इंक्रीज इन द फूड ग्रेन्स. फूड ग्रेन्स क्या हो गए? इंक्रीज हो गए. वाई बेटा? एज आई टोल्ड यू अबाउट द इकोनॉमिक सिस्टम, दैट व्हाट इज द इकोनॉमिक सिस्टम, व्हेन द डिमांड इंक्रीज एज वेल एज द प्राइस आल्सो इंक्रीज. ठीक है, तो उस टाइम पे क्या हुआ, बिजनेसमैन एज स्टोरेज सिस्टम, बेटा सुना है ना, हमारी कंट्री में भी होता था पहले, अभी इसके ऊपर बैन लगा दिया. जैसे कि अब क्या है, डिमांड इंक्रीज हो रही है, अब सीजन है. जैसे अब सीजन है किसका, पोटैटो का. ठीक है, अब सीजन के उस टाइम पीरियड में वो कितना है, 10 रुपए केजी, 20 रुपीज केजी, है ना. जब इसका विदाउट सीजन होगा तो यही पर्सन जो बिजनेसमैन है वो इसको क्या करेंगे, कोल्ड स्टोर में इसको क्या कर लेंगे, स्टोर कर लेंगे जब सीजन होगा. लेकिन आउट सीजन इसको क्या करेंगे, आउट सीजन इसको जब सेल करेंगे तो यही उनका क्या, जो ये इसको मेंटेन करने के लिए कितना उनको इन्वेस्ट करना पड़ा, 2 रुपीज पर केजी, 3 रुपीज पर केजी. लेकिन वो उसको आउट सीजन में कितने पैसे में क्या करेंगे बेटा, 50 या फिर मोर देन 50. यही है ना, यही होता है ना सिस्टम इकोनॉमी में, बिजनेसमैन यही करते हैं, दैट इज द बिजनेस, है ना. सेम बच्चा, जब क्या हुआ, जब फूड ग्रेन्स की डिमांड बढ़ी तो जो वहां के बिजनेस थे उन्होंने ऑटोमेटिकली क्या कर दिया, फूड ग्रेन्स के प्राइस इंक्रीज कर दिए. ओके बच्चा, एट दैट टाइम द कॉर्न लॉ वॉज एस्टेब्लिश्ड. विच टाइप ऑफ लॉज एस्टेब्लिश बेटा, कॉर्न लॉ. कॉर्न क्या होती है, कॉर्न आपका फूड ग्रेन होता है ना, कॉर्न लॉ वॉज इंट्रोड्यूस, कॉर्न लॉ वॉज इंट्रोड्यूस. ओके, ड्यू टू द प्रेशर फ्रॉम द लैंड ओनर्स द गवर्नमेंट रिस्ट्रिक्टेड द इम्पोर्ट ऑफ द कॉर्न. दीज लॉज वर कॉमनली नोन एज द कॉर्न लॉज. वेल बेटा, अब क्या है, फूड ग्रेन स्कार्सिटी इज देयर इन द ब्रिटेन. ब्रिटेन में क्या है, फूड ग्रेन की स्कार्सिटी है. फूड ग्रेन की स्कार्सिटी है, इट मीन्स हमको क्या करना पड़ेगा, फूड ग्रेन को इम्पोर्ट करना पड़ेगा. वी हैव टू इम्पोर्ट द फूड,
we have to import the food from the foreign, है ना बच्चा? तो हमें फॉरेन से इंपोर्ट करना पड़ेगा. एंड लेकिन जो हमारे फूड ग्रेन्स थे, जो ब्रिटेन के फूड ग्रेन्स थे बच्चा, वो क्या थे? बिजनेसमैन ने क्या कर दिया, उनके ऊपर अपना कंट्रोल कर लिया और उनके प्राइस इंक्रीज कर दिए. तो वहां की जो नॉर्मल पब्लिक थी, उन्होंने अपना पेट भरने के लिए कहां से इंपोर्ट किया? फॉरेन से फूड ग्रेन्स इंपोर्ट करने शुरू कर दिया. और फूड ग्रेन्स कौन सा था? कॉर्न. ठीक है, एट दैट टाइम कॉर्न वॉज इम्पोर्टेड फ्रॉम द फॉरेन फॉर द नॉर्मल ब्रिटेन पीपल या पुअर ब्रिटेन पीपल. ओके, एंड व्हेन द बिजनेसमैन सब सो दैट, उन्होंने क्या देखा कि क्या है, डिमांड तो है फूड ग्रेन्स की, लेकिन जो यहाँ की पब्लिक है वो हमारे फूड ग्रेन्स क्या नहीं कर रही है, ले नहीं रही है. इट मीन उसकी वैल्यू खत्म हो जाएगी. अगर टू प्रोडक्ट्स है बेटा, एक प्रोडक्ट है ए और एक प्रोडक्ट है बी. ए आपका वही आपका फूड ग्रेन है, सेम. ये क्या है? ब्रिटेन का. ये क्या है? ब्रिटेन का फूड ग्रेन, जो जिसके ऊपर किसका कंट्रोल है? बिजनेसमैन का. ये है फॉरेन कंट्री का फूड ग्रेन. ठीक है, अब क्या है हमें, तो हमें क्या करना है, हमें तो फूड ग्रेन्स की नीड है ना. जो चीज हमें क्या होगी, चीप रेट में मिलेगी. जिसके रेट चीप होंगे ना, हम उसी चीज को तो परचेज करेंगे. एंड सेकंड थिंग इज वी आर पुअर, हम पुअर हैं तो किसको? चीप रेट को. और वो काम क्या करता है, दोनों सेम वर्क करते हैं. ठीक है बेटा, एक तो क्या है, आप अपने ही उससे पेट भरने के लिए कुछ अच्छा सा खाने को लो, लेकिन यहाँ उस टाइम जो ऑर्डिनरी पर्सन है उनके लिए क्या था, अपना पेट भरना. तो वो क्या करते थे, फॉरेन से कॉर्न इंपोर्ट करते थे. ठीक है, तो फिर जब ये क्या लगा, ब्रिटिशर्स जो ब्रिटेन की बिजनेसमैन है उनको ये लॉस लगा कि क्या कर रहे हैं यहाँ के पर्सन, तो फॉरेन से इंपोर्ट कर रहे हैं अपने फूड ग्रेन, तो उनको प्रॉफिट नहीं होगा. तो गवर्नमेंट को प्रेशराइज किया, इकोनॉमिकली प्रेशराइज किया. क्योंकि बेटा क्या होता है, जो आपके बिजनेसमैन है वो गवर्नमेंट को इकोनॉमिक हेल्प करते हैं ना. ठीक है, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली. सो एट दैट टाइम द ब्रिटिश बिजनेसमैन प्रेशराइज द गवर्नमेंट टू पुट द लिमिटेशंस या टू इम्पोज द टैक्स ऑन द इम्पोर्ट ऑफ द कॉर्न. मतलब कंप्लीटली उन, ताकि उसकी रेट क्या हो जाए, हाई हो जाए. और जो ये ब्रिटिशर्स के, जो ऑर्डिनरी ब्रिटिशर्स है, उन किसका प्रोडक्ट यूज करें? ब्रिटेन के बिजनेसमैन का. इसीलिए उन्होंने गवर्नमेंट को प्रेशराइज करा के इम्पोर्ट को क्या कर दिया, बैन कर दिया. ठीक है, रिस्ट्रिक्शंस लगा दी. ठीक है बेटा, लगाई किसने? गवर्नमेंट पुट द restrictions on the import of corn. Corn के ऊपर क्या लगा दी? Restriction लगा दी. And that law is known as the corn law. ये क्या बना, जब वो क्या कर दिया गया, कानून बना दिया गया, उसके ऊपर कंट्रोल किया गया, restrictions लगा दी, that is known your corn law. ओके बच्चा, नाउ वी विल डिस्कस व्हाट वर द इफेक्ट्स ऑफ द कॉर्न वॉर इन द ब्रिटेन. ओके बच्चा, फर्स्ट वन इज दैट द जो पीपल थे, द ब्रिटिश एग्रीकल्चर वॉज अनेबल टू कम्पीट विद इम्पोर्ट्स. वास्ट एरिया ऑफ लैंड वर अनकल्टिवेटेड एंड थाउजेंड ऑफ पीपल लॉस्ट देयर लाइवलीहुड. दे केम टू सिटीज इन सर्च ऑफ वर्क और माइग्रेटेड ओवरसीज. ओके, तब ये क्या हुआ, जब बेटा आपकी स्कार्सिटी, फूड स्कार्सिटी वॉज प्रेजेंट इन द ब्रिटेन, द मैनी ब्रिटिशर्स मूव फ्रॉम Britain to the another places. That was the migration of the Britishers from the Britain to the another place. Okay, तो ये क्या हुआ, migrate हुए ना people वहां से, तो ये भी क्या हुआ, globalization के अंदर आ गया. तो ये बेटा इसका क्या effect पड़ा,
द इफेक्ट्स ऑफ द अबोलिशन ऑफ कॉर्न लॉ. कॉर्न लॉ क्या मतलब, क्या इफेक्ट पड़ा बेटा इसके लिए, क्या किया? द ऑर्डनरी पीपल रेज देयर वॉइस अगेंस्ट द गवर्नमेंट. वाई? बिकॉज द गवर्नमेंट इम्पोज द कॉर्न लॉ ऑन द कॉर्न इम्पोर्ट. ठीक है. और अब जो जो उनको प्रोडक्ट लेना पड़ता था ब्रिटिशर्स बिजनेसमैन का, वो बहुत हाई रेट का होता था, तो इसलिए उन्होंने गवर्नमेंट को क्या किया, प्रेशराइज करके इस कॉर्न लॉ को रिमूव करा दिया. नाउ वी विल डिस्कस दैट द इफेक्ट ऑफ अबोलिशन ऑफ द कॉर्न लॉ. जैसे मैंने आपको बताया था ना बच्चा कि पहले वो कॉर्न बहुत ही चीप रेट पे फॉरेन से इंपोर्ट किया जाता था, सेम थिंग फूड शुड बी इम्पोर्टेड फॉर फूड कुड बी इम्पोर्टेड इन टू इंडिया मोर चीपली देन इट कुड बी प्रोड्यूस्ड ब्रिटेन. ओके. एंड आफ्टर रिमूविंग द कॉर्न लॉ द ब्रिटिशर्स Could import the corn from the foreigners at a cheap rate. अब उनको भी फायदा हुआ बेटा, है ना? And government को क्या फायदा हुआ, क्योंकि वहां के person क्या है, happily लाइफ सर्वाइव कर रहे हैं. एट फूड प्राइसेस फेल कंजप्शन इन ब्रिटेन इंक्रीज एज व्हाट वाज द सेकंड इफेक्ट. फूड प्राइसेस फेल एंड कंजप्शन इंक्रीज. व्हाई बेटा? क्यों? क्योंकि अब उनको वो प्रोडक्ट मतलब फूड ग्रेन चीप रेट पे भी मिल रहा है. सेकंड थिंग क्या है, उनकी पॉपुलेशन भी इंक्रीज हो चुकी है. ठीक है. अब पॉपुलेशन इंक्रीज होगी तो जाहिर सी बात है, उनको जब पॉपुलेशन ज्यादा होगी तो उनको फूड ग्रेन्स भी ज्यादा क्वांटिटी में चाहिएगा. ठीक है बच्चा. क्लियर हो गया बेटा यहाँ तक? थर्ड वन इज द फ्रॉम द 19th सेंचुरी फास्टर इंडस्ट्रियल ग्रोथ इन ब्रिटेन लेड टू द हायर इनकम एंड मोर डिमांड फॉर फूड. फ्रॉम द 19th सेंचुरी faster industrial growth in Britain. Why beta? Because at that time they realized, what they realized beta? They can get the profit, more profit in the business compared to the agriculture. And in the 18th century they realized that in the starting of the 19th century they realized that they can purchase the food from the foreign in a cheap rate. Okay. So in the starting of the 19th century the faster industrial growth started in the Britain. तो बेटा faster जब उनकी क्या industrial growth बहुत ज्यादा हुआ तो उनकी income क्या automatically बढ़ गई. So write down here growth in Britain as well as income. Income got highness. Yeah, you can say. How beta? जब उन्होंने इंडस्ट्रीज
में इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया, तो उससे उनको बहुत अच्छा इनकम क्या मिला, इनकम मिला। अब क्या है, अब जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन ने किस चीज पे फोकस किया, ब्रिटेन फोकस ऑन द इंडस्ट्रियल ग्रोथ ओनली, इट मीन्स देयर इज नो फैसिलिटी ऑफ द एग्रीकल्चर ग्रोइंग इन द ब्रिटेन। द फ्यू लैंड्स, ओनली द फ्यू लैंड्स ऑफ द ब्रिटेन वॉज एंगेज इन द एग्रीकल्चर, अदर रेस्ट अप्रोक्सीमेट 70% लैंड वॉज एंगेज इन द इंडस्ट्रियल पार्ट। सो नियरिंग नियर बाय कंट्रीज ऑफ द ब्रिटेन लाइक द रशिया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ईस्टर्न यूरोप, लैंड वॉज क्लियर टू कल्टिवेटेड मोर फूड ग्रेन्स टू मीट द इंक्रीजिंग डिमांड ऑफ द ब्रिटेन फूड ग्रेन्स। ओके, सो उसके नियर बाय जितनी भी कंट्रीज थी उन्होंने क्या किया, अपनी फोकस किया किस चीज के ऊपर, सो नेबरिंग कंट्रीज फोकस ऑन द एग्रीकल्चर फील्ड टू फुलफिल द ब्रिटेन फूड दे नीड्स। गोटेड टू एवरीवन टिल नाउ अच्छा, इंक्रीजिंग नंबर ऑफ वर्कर्स नीडेड मोर होम्स एंड settlements, for that new railways and harbors were needed to export agriculture products and capital flowed from financial centers such as London. By the 1890s a global agriculture economy had developed. How beta, क्योंकि इस टाइम किसकी चीज की जरूरत थी, एग्रीकल्चर फूड ग्रेन्स की नीड हुई किसको, ब्रिटेन को, एंड ब्रिटेन इंपोर्ट द फूड फ्रॉम द रशिया, यूरोप, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, सो दैट एट दैट टाइम देयर इज अ नीड ऑफ द मेकिंग ऑफ द रेलवेज लाइंस एंड द हार्बर्स। ओके, देयर इज अ नीड ऑफ द लेबर फॉर द वर्क ऑफ एग्रीकल्चर, सो एट दैट टाइम द वर्ल्ड बिकेम द मोर ग्लोबल। ओके, एट दैट टाइम द इट इज द स्टार्टिंग ऑफ द ग्लोबलाइजेशन ऑफ द वर्ल्ड। ओके बच्चा, टिल नाउ इफ एनी टाइप ऑफ क्यूरी इन दिस टॉपिक टू यू, देन यू कैन आस्क टू मी, यू कैन कमेंट बच्चा। ओके,